इधर आके पता चला कि नेगेटिव रिपोर्ट लाना पड़ेगा या तो डबल डोज का सर्टिफिकेट लाना पड़ेगा। पता नहीं था कि पुरुलिया में भी ये सब लगेगा, तो इसीलिए होटल तो नहीं रुक पाए। तो अभी जा रहे हैं अयोध्या पहाड़, उधर थोड़ा घूम फिर के घर की तरफ ही चले जाएंगे, क्या ही कर सकते हैं। सोचा था एक दिन स्टे करेंगे लेकिन नहीं होगा, वापस जाना होगा आज ही। ठीक है, कोई बात नहीं, चलो अयोध्या थोड़ा सा घूम लेते हैं फिर चले जाएंगे। तो गाइस इधर दिख रहा है अयोध्या पहाड़, यही है। तो हिल टॉप में जाएंगे। हिल टॉप अभी भी 8 किलोमीटर है। भी ऊपर जा सकते हैं बहुत, अभी भी 7 किलोमीटर है हिल टॉप। तो ये रास्ता पूरा ऐसे एकदम पहाड़ चढ़ के जाएगा। नज़र आ रहा है क्या व्यू है भाई राइट में।
अभी हम लोग जा रहे हैं आपात डैम की तरफ। हिल टॉप में कुछ देखने लायक तो था नहीं, बस ऐसे ही बस हिल टॉप है। ये तो आप अभी आपात डैम की तरफ जा रहे हैं। तो ये आ गया आपात डैम, पुरुलिया आपात डैम। इसका मिडिल डैम भी है और लोअर डैम भी है, लेकिन उतना दूर नहीं जाना है। बढ़िया जगह है। चलो थोड़ा रुकते हैं, रुक के थोड़ा फोटो वोटो खींच लेते हैं। तो अभी टाइम हुआ है 4 बजने वाला है बस। और हम लोग अभी कहाँ जा रहे हैं, बागरी फॉल्स या बागमारी फॉल्स ऐसा कुछ नाम है। वो अपर डैम से तो चला आया, लोअर डैम में नहीं, वापस नहीं गया। रोड भाई बहुत बढ़िया है इधर का, एकदम पूरा ही। इधर एक पुलिस वाला था, उससे पूछा तो ये बामिनी फॉल्स अभी बंद है। बोला सामने वाला एक है वो खुला हुआ है। चलो उधर चलते हैं, उधर जाके देखते वो कैसा है। तो ये आ गए तुगड़ी फॉल्स।
दिख तो नहीं रहा कुछ, छोटा सा कोई वाटरफॉल होगा। पानी नहीं है, सूख गया शायद। देखते सामने जाके। और ये फॉल्स तो दिख नहीं रहा, बहुत नीचे है। वो सामने दिख रहा है हल्का सा। देखता हूँ हम लोगों के साथ। ये छोटू सा फॉल्स है एक बस। चलो देखने लायक कुछ नहीं है ज़्यादा कुछ, चलते हैं बाइक की तरफ, जाना भी है बहुत दूर। तो अभी आसनसोल 4 आवर्स 35 मिनट लगेगा, 175 किलोमीटर। तो चलो फिर से अयोध्या से उधर से ही जाना पड़ेगा, चलते हैं चलो। घर बहुत दूर है अभी। तो आ गए पुरुलिया। इधर से अभी लेफ्ट जाना होगा, शायद रघुनाथपुर की तरफ जाना होगा। हैं? हैं। ಒಂದು ಗೊಂದಿಗೆ ज़्यादा बारिश होगा तो ये कैमरा बंद करके अंदर बैग में ले लेना पड़ेगा।